hospitality. So we thought that, you know, perhaps getting into the events and entertainment business, you know, we can have a natural extension and get into the, you know, MICE industry in a big way. So as a part of that, we thought that let's launch something which is niche and unique. इसकी आपको एक बहुत ही जबरदस्त झलक मिलेगी 15 तारीख को और 16 तारीख को. Some of the best singers are going to be singing for you. So welcome to Paddy Fields. So 15th and 16th this weekend at Bombay Exhibition Centre. और अब आमंत्रित करना चाहूँगा मैं अपने कलाकारों को जो जिनको आप देख सकेंगे परफॉर्म करते हुए. तो सबसे पहले आमंत्रित करूँगा Colonial Cousins, Mr. Leslie Lewis and Hariharan ji. जोरदार तालियों से स्वागत करें. So he will make up for both Hari Yaar and size matters. So I'll make up for both. So namaste and thank you very much for coming. क्या कहना चाहिए? They are like brothers. फिर भी अपने आप को colonial cousins कहते हैं. लेकिन असली बात तो ये है कि fusion music के ये तो बाप हैं भाई. बिल्कुल जोरदार तालियां Colonial Cousins के लिए. और अब मैं इनवाइट करना चाहूंगा ध्रुव साथ में है Papon. जोरदार तालियां Papon के लिए. लास्ट बट नॉट द लीस्ट सलीम सुलेमान. We can assure you the stage will be bigger at the venue. The stage is still big. That's a Bollywood line. It's an Indian line. Yeah, we can have a cake and have a food. एक सवाल का जवाब चाहूंगा आप सबसे. और जैसे लेस्ली सर ने पहले बोला, क्या क्या परफॉर्म करने वाले हैं और हम लोग क्या क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं? अरे फिक्स तो होने दें लोग ही स्टील वाले ले रहे. इस परफॉर्मेंस में क्या क्या सुनने वाले हैं? So firstly, I wanna congratulate UNESCO and the turnkey team for putting this fantastic initiative together. I think there is a dearth of firstly good venues in this city, और इतना अच्छा बड़ा और खूबसूरत venue इस city में नहीं है. It's the first time they're doing it, so we should all lend our fullest support to them. I think the initiative itself is fantastic because it's raw talent and quality music that's coming to the floor. There's so much of incredible talent from all over the country that you're going to be seeing on these 2 days, and just a few of them are actually right here, and there's so many more artists that you're going to be watching. So I want to extend my congratulations to the whole team for putting this together. As far as what we are going to be doing with Dhruv Voyage, the set is going to be, the music is actually, it's very high energy, and it's going to be a lot of fun because I'm taking songs from my album and Coke Studio and that I did last year, and we're kind of going to be turning it on its head and having fun with it. You could sort of say we're kind of attempting a remix, a live remix on stage with it. So it's going to be high energy and with some incredible singing with Kalpana, and there is Illustrate, who's a young rapper from New York,
and he's also going to be part of the band. And there's a saxophonist from Armenia. So it's kind of a cross-pollination of different cultures, not only from India, but from across the globe as well. Namaskar. Paddy Fields actually जो दो words हैं मेरे लिए वो बहुत मुझे बहुत अच्छा ये लगा कि exactly मुझे मेरे बचपन में मैं पैदा होती हूँ आसाम के एक छोटे से गांव में बरपेटा एक district है और वहाँ अभी भी याद है जब गर्मियों की छुट्टी होती थी गांव जाते थे और जो हिंदी में क्या बोलते हैं उसको जो माद होता है कादा होता है खेती में और उसपे अंदर जाना और धान की जब खेती होती है ना उससे पहले उसको रोपा जाता है छोटे छोटे पौधे होते हैं रोपनी बोलते हैं इनफैक्ट रोपनी के भी गीत है हमारे लोक संगीत में और वहाँ जाके उसको रोपना और पैदी फिल्स अचानक मुझे वहाँ तक ले गई मेरे बचपन तक और तो उस नाम से जाहिर सी बात है संगीत में क्या क्या होने वाला है और जहाँ तक मेरी बात है थ्रू ड्रू वॉयज मैं अलग अलग भाषा को एक्सप्लोर कर रही हूँ एक्चुअली एंड 30 भाषा में मैं अब तक गा चुकी हूँ और मुझे पसंद है अलग अलग भाषा में बोलियों में गाना सो राजस्थानी पंजाबी ऑफकोर्स मैं आसाम से हूँ एसमीज भोजपुरी भोजपुरी के बारे में मैं ज़रूर बोलना चाहूँगी और बहुत ही बंगाली ऑल्सो एंड सो एक साथ भाषा साहित्य को मेरे लिए वो भाषा साहित्य की एक यात्रा है और मैं चिंतित हूँ आजकल हमारे जो नेक्स्ट जनरेशन हमारे बच्चे किस भाषा में सोचते हैं आजकल मैं ये इसलिए लगी हुई किस भाषा में हम सोच रहे हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है मेरे लिए इंग्लिश इज अ ग्लोबल लैंग्वेज ऑफकोर्स वो है बट हम किस भाषा में सोचते हैं वो ही एक्चुअली कायम रखेगा मेरी रूट्स मतलब बच्चों तक है कि नहीं पहुँचे कि नहीं वो इम्पोर्टेंट है तो आगे अगर इस बारे में सोचा जाए भाषा साहित्य को लेकर तो और मेरे लिए वो और खुशी की बात होगी बाकी कंग्रेचुलेशन ऑल ऑफ अस थैंक यू वेरी मच और अब हमें अच्छा कॉन्सर्ट हमें हमारे फैंस को भी लिसनर्स को भी देने को मिला है विल बी ग्रेट मिक्स हम लोग क्या करेंगे उसी दिन देखिएगा बहुत कमाल होने वाला है मै सर भी राम ने बिहरी अल चालो सा मै सर भी राम ने बिहरी अल चालो सा पी हरियाणी माने ओड़वावे ये राजस्थानी में था हालांकि मैं आसाम से हूँ थैंक यू लास्ट बट नॉट द लीस्ट लाइफ टेकन अ फुल सर्कल एंड पहली बार हम मुंबई में एक ऐसे फेस्टिवल में बजाने जा रहे हैं जहाँ पे हमें कहा गया है कि प्लीज फिल्म म्यूजिक मत बजाएं जो सुन के मुझे इतनी खुशी हुई बिकॉज हमारा म्यूजिक जो हमारा हिंदुस्तान का म्यूजिक है वो कहीं ना कहीं एक बैकसीट ले लिया है बिकॉज ऑब्वियसली जब हम इंडियन म्यूजिक की बात करते हैं तो लोग सोचते सिर्फ इट्स ओनली बॉलीवुड तो मुझे बहुत खुशी हो रही है दैट दिस टाइम वी आर डूइंग म्यूजिक विच इज यू नो विच जो हमारी मिट्टी से जुड़ा हुआ है एंड नाम भी बहुत दिलचस्प है Paddy Fields it's really something that has a very international feel to it aur hamare band ke sath hame bahut khushi milti hai and hum aasha karte hain logo ne chahte hain so Paddy Fields music festival baat karta hai sangeet ki jo ki desh ka hai desh ki mitti se juda hai to kuch thoda sa sunne ko mil jaye aap dono ki taraf se Papon ne to kafi kuch de diya hai Let Sulaiman speak something like देखिए हमारे देश में बॉलीवुड का नाम सबसे ऊपर रहता है म्यूजिक जब म्यूजिक की बात होती है तो सबसे पहले बॉलीवुड का नाम आता है मगर अगर आप यहाँ से बाहर निकलो और इंटरनेशनली जाओ कहीं भी आप लंदन जाइए अमेरिका जाइए तो लंदन में म्यूजिक स्टोर के अंदर आपको जो एल्बम्स दिखेंगे जो सीरीज दिखेंगी वो आपको सिर्फ फोक म्यूज़िक की दिखेंगी अभी दुनिया के अलग अलग देशों से जो फोक म्यूज़िक बनता है फ्लेमिंगो म्यूज़िक है स्पेनिश है ग्रीक म्यूज़िक है सब फोक म्यूज़िक है वो उन देशों का और हमारे देश के अंदर अगर कुछ म्यूज़िक जो बिकता है बाहर तो इट इज़ ओनली बॉलीवुड तो हम ये हमेशा कोशिश रखते हैं कि बॉलीवुड म्यूज़िक तो है ही है मगर हमारे देश का जो म्यूज़िक है हमारा लोक संगीत जो है हमारा फोक म्यूज़िक जो है उसे हम एक तरीके से बढ़ावा दें उसे एक मंच दें एक स्टेज दें जहाँ पे लोग आकर उसे उधर परफॉर्म कर सकें एंड मुझे लगता है कि Paddy Fields जो मंच है इट्स अ परफेक्ट कॉम्बिनेशन ऑफ आर्टिस्ट फ्रॉम ऑल ओवर आर ऑल ओवर इंडिया आप देखें तो ममे खान है यहाँ पर
पापोन है. There's so many different genres of music, मगर जो स्टोरी है वो एक ही है. वो सब लोक संगीत जो करेंगे वो सब लोक संगीत की दिशा में होगा. और मुझे लगता है इट्स अबाउट टाइम कि हम सिर्फ बॉलीवुड नहीं बल्कि जो हमारा अपना देश का म्यूज़िक है, हमारा जो फोक म्यूज़िक है, उसे थोड़ा सा बढ़ावा दें और उसे सुने, उसे रिस्पेक्ट करें और उसे आगे ले जाएं. और एक बात बहुत अच्छी है कि यू नो जब हम म्यूज़िक शुरुआत की थी हमने कॉलोनियल कज़न्स को सुना था. और मुझे इतना मैं बहुत बड़ा फ़ैन हूँ कॉलोनियल कज़न्स का. तो मुझे बहुत खुशी हो रही है दैट इन द सेम फेस्टिवल वी हैव कॉलोनियल कज़न्स आल्सो हरी भाई एंड लेस्ली आर गोइंग टू बी परफॉर्मिंग. सो इट्स अ ग्रेट थिंग फॉर अस दैट टू यू नो एज अ म्यूजिशियंस कम्युनिटी टू ऑल कम टुगेदर एंड डू म्यूजिक विच इज़ क्लोज टू आवर हार्ट्स फॉर ऑल ऑफ यू. थैंक यू वेरी मच. Your first album, I happen to be there. Your first album as Colonial Cousins, I happen to be there. Your first single that came out, I happen to be there. And one of your first recordings as a music producer for Viva, I happen to be there. That's true. It's just strange how, you know, you're always there. Hum log aaj iski wajah inki wajah se hi hai. So I'm very proud and happy to be working with, you know, people I've been associated with for so many years. But I think the more important thing is that, like Salim said, we're trying to do something. We need platforms like Paddy Fields for us to bring out the folk music of the country. And that's why, you know, hats off again to UNESCO for taking this big step forward. This is the first year, but they are committed to doing Paddy Fields. They want to grow it. You know, there'll be a lot of learning when we do this one. I'm sure when these boys go on stage, people will be shouting Chakde India. How they're gonna manage to not do Chakde India as their opener and do something else, I don't know, Kate Nahi Rajaran. But you know, that's going to be the challenge, and you know, we have to hold it together. But like I said again, it's a platform that is required for us to highlight the folk music of India. And you know, you were talking about different Puri kam se kam. कम से कम तो मैं जब मैंने खेती की बात की तो किसान की बात है. और भारत तो 70% किसान प्रधान देश है. तो मैं चाहूँगी कि बिरहा, खड़ी बिरहा एक ऐसा फॉर्म है जो अब लुप्त बोल सकते हैं आप. और वापस फोक स्टूडियो के थ्रू ध्रुव घानेकर जी ने बहुत अच्छा से प्रेजेंट किया. एंड दो लाइन वही गाऊंगी. राम भैले जो गया लखन बाया रगिया की दोनों भैया हो गए ले फा कीर अगर वामे दर लिहले तुलसी जी के मलवा है अरे दोनों भाई मांगा ले अयोध्या में भी ओही वृंदावनवा में पकली बैरिया की राधा तोड़े दरिया झू काय अरे कहू बैरिया राधा तोड़े हूँ ना पवली की है कि आप सुना ने बोला था कि बाकी देशों में अब जस्टिन बीबर, टेलर स्विफ्ट कोई देख ले कोई फिल्मों में नहीं गा रहा है बट बहुत बड़े वो मेल गिब्सन से 10 गुना ज्यादा बहुत फेमस है. तो यहाँ पे वो क्यों नहीं हो रहा है? तो ये प्रॉब्लम है कि हमारे हर प्लेटफॉर्म में सिर्फ बॉलीवुड दिखता है. वो प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम और कुछ नहीं. सब कुछ होना चाहिए था जहाँ पे हर तरह का म्यूजिक. तो यहाँ पे ये मौका मिला कि बॉलीवुड के साथ बाकी चीजों को भी हम पेश करेंगे जो बहुत मजा आने वाला. अलग अलग स्टेट के जो है. तो जैसे मैंने परी हूँ मैं, आप सुनेंगे गाना परी हूँ मैं, उसमें आप सुनेंगे तो फोक का ही इन्फ्लुएंस है क्योंकि मैंने बहुत सुना हुआ है. तो वो मेरा इंस्पिरेशन है. तो ऐसे जाते जाते जब
कॉलोनियल कजिन्स हमने किया, तो कॉलोनियल कजिन्स उस टाइम सब जो पॉप एल्बम आते थे उसे कहते थे हिंदी पॉप, और क्योंकि कॉलोनियल कजिन्स में हमारा तेलुगु भी था, राजस्थानी भी था, हिंदी भी था, तो हमारा एल्बम जो था उसका पोस्टर पे लिखा था फर्स्ट एवर इंडी पॉप एल्बम, इंडी पॉप। वहाँ से सब एल्बम इंडी पॉप बन गए, तो कॉलोनियल कजिन्स फिर से हट गया, बोला अपना जॉनर क्या है। तो वो करते करते, क्योंकि हरिहरन बहुत आपको आप तो पहचानते हैं, इतना अच्छा गाते हैं, लेकिन उनका भी फोक का इन्फ्लुएंस है, उनका भी वेस्टर्न इन्फ्लुएंस है, तो हमारा जो म्यूज़िक है हम दोनों की लाइफ जो है वही जुड़ के आती है कॉलोनियल कजिन्स पे। और फिर आगे जाके जब मैंने कोक स्टूडियो स्टार्ट किया इंडिया में, तो बहुत यंग सिंगर था पापन करके, पापन तो ऐसे बहुत से सिंगर्स, यंग सिंगर्स मैंने उस टाइम फीचर किए, साथ में सुनिधि चौहान, साथ में शंकर महादेवन, कैलाश खेर सब। तो उस टाइम फोक को फिर से मुझे लगता है कि 4-5 साल हुए थे कि सब टीवी पे सिर्फ बॉलीवुड गाने होते थे, रेडियो पे सिर्फ बॉलीवुड गाने, और कोई भी रियलिटी शो में सिर्फ आपको बॉलीवुड गाने गाने, तो वो कुछ बुरी बात नहीं है, लेकिन ऑप्शन नहीं, जैसे पैडी फील्ड्स में आपको ऑप्शन मिल रहा है और कुछ सुनने के लिए, वो मुझे लगता है कि उस टाइम पे था नहीं। तो जब कोक स्टूडियो मुझे दिया गया कि आप कोक स्टूडियो कीजिए इंडिया के लिए, मुझे तो ऐसा लगा कि बॉस चांस मिला है कुछ अच्छा करने के लिए और अच्छे अच्छे आर्टिस्ट को प्रेजेंट करने, और वो मुझे लगता है कि फोक को और आगे नेक्स्ट जनरेशन के लिए लेके गया। मतलब आई जस्ट थिंक कि फोक म्यूजिक नेक्स्ट जनरेशन को जो एक्सपोजर मिला है कोक स्टूडियो में, एंड ऑल ऑफ देम हैव डन सम फैंटास्टिक म्यूजिक कोक स्टूडियो में, आप देखेंगे तो नेक्स्ट जनरेशन को बहुत हमारा जो म्यूजिक है इन्फ्लुएंस हुआ है। ब्लू फ्रॉग में मैं खड़ा था एक बार, एक लड़का बोल रहा, एक सारंग ही बज रहा था और राजस्थानी नाइट था, सो मुझे कह रहा है कि हे दैट्स अ कूल इंस्ट्रूमेंट, सो आई सेड इट्स अ सारंगी, ओह इट्स अ सारंगी, हाँ सारंगी वही है। तो हमारी जनरेशन को, नेक्स्ट जनरेशन को पता नहीं हमारे इंस्ट्रूमेंट्स क्या है। तो आई थिंक यू नो ये जो पैडी फील्ड्स फेस्टिवल होगा, आई थिंक इट्स गोइंग टू बी अ बिग आई ओपनर फॉर द नेक्स्ट जनरेशन।